열동곰바. 대농가에 운유한 이제 따시공들레 차들 거라가 이 엄마 열동식 받자. 그리고 यहाँ पर भी गुरु रिम्पोचे का एक कुआं है गुरु को। अभी हम लोग योरतोंग में है। सो ये है योरतोंग गोम्बा। योरतोंग का शेख बच्चा बहुत सारा विलेज पीछे छूट गया बट उसे नहीं बनाया क्योंकि वो ऑलरेडी पिछले व्लॉग में है। सो 망부터 곰박이 나서 다시고 맘뽕 기라 लोथो टाटा नहीं सुन देखिए देखिएगा टेक्निक गेम्बल आ냐 थोजले से 언제 망해요? 인잘라 아빠 क्या खा रहा है मांजी मामपोंग खीरा क्यूकम्बर सीजन खत्म हो गया बट यहाँ में अलग से होता है फिर तो पूरा मामपोंग गिला मो टेस्टी है मेज ऑरेंज हो रहा अबा मामपोंग चाशीगोंग गोम्पा जाने का रास्ता गोम्पा तक रास्ता नहीं है तो पैदल जाना पड़ता है। तो अभी हम लोग है चाशीगोंग में। यहाँ पे ना चादर कोरा बोल के गया तो वो कोरा करने आया है। चादर कोरा जिसका हाथ पैर वगैरह दर्द होता है ना ये कोरा करने से माना जाता है ठीक हो जाता है। फाइनली गोम्पा पहुँच गया। रास्ता पूरा टाइम लैप्स में दिखाया नहीं तो वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता इसीलिए आया। सो दिस इज द फर्स्ट टाइम हम यहाँ पे आ रहे हैं। सो ये है चाशीगोंग ये चादर और ये सी की लस्सी था होगा पवित्र तेल। तो अभी इसी को हम लोग राउंड करेगा और इस पत्थर को राउंड करने से माना जाता है आपका हाथ पैर वगैरह जो भी दर्द है वो ठीक हो जाता है। ये है माने इसको घुमाते हैं हाथ से। फर्स्ट टाइम आया हम भी यहाँ में चाशीगोंग चादर कोरा करने। यहाँ पे ज़्यादातर लोग चादर कोरा करने आते हैं जिसका हाथ पैर बहुत दर्द होता है ना वो लोग आते हैं। ऐसे भी आ सकते हो। अभी पानी लेने आया था यहाँ में।